ये बाजा कितने का है ये? चिपा साहब 200 रुपए का। और ये बड़ा वाला ये कितने का है? चिपा साहब ये 600 रुपए का। ये क्या काम करता है? साहब देखो। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम चीपा साहब। अच्छा भाई ये बताओ मुझे कि सबसे सस्ता वाला पौधा आपके पास कौन सा है वो मुझे दिखाएं। चीपा साहब ये 100 रुपए का। अच्छा 100 रुपए का। अब ये फैसला आपने करना है कि 100 रुपए खर्च करके अपने बच्चों के मुस्तकबिल को आबाद करना है या 500 रुपए खर्च करके अपने बच्चों के मुस्तकबिल को बर्बाद करना है। मैंने तो अपना यह फैसला कर लिया है कि 100 रुपए खर्च करके इस 14 अगस्त को पौधा लगाकर पाकिस्तान को सरसब्ज व शादाब बनाऊंगा। इस किस्म की जो फजूल